नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी को हमारे यूट्यूब चैनल डीजे मैकेनिक्स में। मैं आपका दोस्त पवन। तो आपको पीछे दिख रही होगी कि बाइक हमारी तैयार खड़ी है। तो मैं आपको थोड़ी देर में बाइक दिखाता हूँ और जो बाइक हमारी कंप्लीट हो चुकी है बिल्कुल। तो आज की ये वीडियो हमारी बाइक के ऊपर है, कंप्लीट वीडियो। तो मैं इसमें आपको साउंड वगैरह सारी चीज़ें सुना के और जो हमारा इसमें खर्चा हुआ है वो मैं बता दूँगा आपको। तो आप वीडियो प्लीज़ लास्ट तक बने रहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना जाए। तो मैं एक बार पहले बाइक स्टार्ट करके आपको बाइक की ओवरऑल कंडीशन दिखा देता हूँ। उसके बाद कुछ सिनेमैटिक्स दिखाऊंगा आपको। तो जल्दी से बाइक दिखाता हूँ आपको पहले। तो दोस्तों ये बाइक देख सकते हो आप, जो कि हमारी बाइक बिल्कुल नंबर 1 बन चुकी है, बिल्कुल नई जैसी ये कंपनी से आती है। तो ये देख सकते हो आप। और तो सामान तो मैं बताऊंगा नहीं, क्योंकि सामान के तो मैंने जो इसमें सामान डाला उसके अलावा 1-2 सामान है बस। तो दोस्तों इसमें 24,000 रुपये का तो जो सामान था वो पार्ट की वीडियो मैंने बना दी थी। और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगा। और 12,500 रुपये इसमें अलग से लगे हैं, जिसमें कि मेरा सारा जो कि मतलब घूमने फिरने का जो भी मतलब सामान वामान लेके आया हूँ मैं, सारा जो भी मेरी पेट्रोल की कॉस्टिंग और जो आज तक मतलब कॉस्टिंग है, उसमें मेरा पेंट भी है, टायर भी है और डिकम्प्रेसर भी है, ऑयल सील भी है, बहुत सारा सामान था। तो वो तो मेरी वीडियो में मैंने नहीं दिखाया। मतलब इसमें टोटल अराउंड एग्जैक्ट बिल्कुल 36,500 रुपये का खर्चा आ चुका है। और ये देख सकते हो आप, बाइक हमारी बिल्कुल फर्स्ट क्लास हो गई है। तो मैं इस साइड से भी दिखा देता हूँ आपको। तो मैं एक बार इसको स्टार्ट करके भी दिखा देता हूँ आपको और आवाज़ इसकी। तो दोस्तों आप आवाज़ सुन सकते हो। और ये पेंट की क्वालिटी देख सकते हो आप बिल्कुल। सामने से देख सकते हो आप बाइक। तो दोस्तों मैंने बताया अभी आपको, इसमें 36,500 रुपये का जो हमारी कॉस्टिंग है वो आई है टोटल। और इसमें जो मेरी लेबर है वो फ़िलहाल ऐड नहीं है, क्योंकि जो ओनर देंगे वो हम ले लेंगे। तो ओनर रिव्यू करूँगा तो मैं बता दूँगा आपको कि इसमें ओनर ने हमें बनाने के कितने दिए। और मैं कुछ अभी इस वीडियो में कुछ पुरानी फ़ोटो भी दिखाऊंगा, जिसमें पहले कैसी थी और अब कैसी है।
तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप भी ऐसी वीडियो आगे और देखना चाहते तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बनाना जाए। तो धन्यवाद दोस्तों।